निहारी हर किसी को बहुत पसंद है, स्पेसिफिकली इंडिया पाकिस्तान में, तो वो भी चिकन निहारी। तो चिकन निहारी को देखिए आप इस वीडियो में कि आप घर पे कैसे बना सकते हैं। इसमें ऑब्वियसली प्याज डलता है, ऑयल अपनी ज़रूरत के मुताबिक डालें, प्याज को अच्छे तरीके से भूनें और जब हल्का सुर्ख हो जाए तो फिर इस प्याज के अंदर आपने बाकी जो चीज़ ऐड करनी है वो आ गई आपकी। ये अभी हल्का ब्राउन होना शुरू हो गया है। अब इसमें आपने हल्दी और अदरक का पेस्ट डाल दिया और आपने फिर इसको अच्छी तरह से भुनाई शुरू कर दी। जब ये अच्छी तरीके से भुन जाए तो इसमें आपने चिकन जो है वो डाल लेना है। अब चिकन को इसमें चिकन की भी भुनाई करें और शान मसाला हम तो यूज़ कर रहे हैं। शान आप अपनी मर्ज़ी मुताबिक जो आपको जिस ब्रांड का अच्छा लगता है वो यूज़ करें। ये देखें, शान का मसाला डलते ही इसका कलर कितना रिच हो गया है। अब साथ साथ पानी ऐड करें क्योंकि चिकन को गलाना भी है। ये देखिए क्या खूबसूरत शान मसाला ने इसका कलर कितना खूबसूरत कर दिया है। 7 चमचा जो है वो आपने हिलाते रहना है। ये देखिए, अब आप एक बाउल में आटा ले लें और इस आटे में आप डाल लें पानी। ये निहारी की एक बहुत आम जुज़ है जो आपने डालनी है निहारी में। तो अभी आप देखिए ये पानी आपने और इसमें डाला ताकि इसको बिल्कुल पतला कर देना और साथ हिलाते रहना ताकि आटे की गुठलियाँ ना बने। ये देखिए बिल्कुल ये आटा जो है वो बिल्कुल उसके अंदर घुल गया है। और अब आपने उसी पॉट में इस आटे को आराम आराम से डालना है और 7 चमचा हिलाना है। हमने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आटा की गुठली ना बन जाए। ये देखिए चम्मच आपने हिलाते रहना। अभी ये देखें निहारी का क्या खूबसूरत कलर निकला। अब इसमें एक चीज़ हमने ऐड करनी है, वो भी आपको अभी आगे चल के दिखाते हैं। ये देखें, ये अब आपने इसमें डाल दिया है ताकि उसका जो कलर है, ये ऑयल को आपने थोड़ा गर्म करके ऑयल का जो तड़का लगा के वो आपने इसको डालना। कलर देखिए आप, अब घी जो है वो ऊपर आ रहा है, ऑयल सॉरी। ये लीजिए जी आपकी निहारी अब बिल्कुल तैयार हो के तो अपने पॉट में आ गई। उसकी गार्निशिंग आप अपनी मर्ज़ी से ग्रीन चिली, गार्लिक और धनिया के साथ कर सकते हैं।